वाली इंडियन बाइक ड्राइविंग सीरीज गेम की कॉपी गेम के बारे में बताया, जिसके अंदर आपको न्यू वाला हाउस भी के अंदर मिल जाता है। इसी के साथ साथ आपको इस वाली गेम के अंदर न्यू वाला पुलिस स्टेशन, फायर स्टेशन और तो आपको हॉस्पिटल एंड स्कूल भी के अंदर मिल जाता है। और हाँ गाइस, इस गेम के अंदर आपको कई सारे न्यू व्हीकल्स भी के अंदर मिलने वाले। इसी के साथ साथ आपको मोबाइल फोन भी मिल जाता है, जिसके अंदर आपको काफी ज्यादा मस्त वाले कलरफुल वाले क्लोथ भी के अंदर मिल जाते हैं। इसी के साथ साथ इसके अंदर एक पोर्टल भी के अंदर मिल जाता है, जिस पोर्टल के अंदर जाने से आप लोग सीधा मून के अंदर पहुंच जाओगे। ये क्या हो गया? इतना ही नहीं, इस गेम के अंदर आपको कैरेक्टर स्विच वाला ऑप्शन भी मिल जाता है, जिसकी मदद से आप लोग कोई भी कैरेक्टर को लेके आ सकते हैं। इसी के साथ साथ आपको काफी ज्यादा खतरनाक वाले एनिमल्स, इसी के साथ साथ आपको न्यू वाले ट्रेन भी के अंदर मिल जाती है। वाओ, नाइस। ये गेम का नेम क्या है और आप लोग इसे कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो ये सारी की सारी चीजें मैं आज की इस वाली वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो वीडियो को अभी तक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना। तो चलो भाई लोग, आज की इसका माल धमाल की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस, फाइनली आप लोग देख सकते हो कि मैंने अपने गेम के अंदर ऐड कर लिया है न्यू वाला हाउस एंड आप सभी लोग को ये न्यू वाला हाउस एंड इसी के साथ साथ आपको ये सारी की सारी न्यू वाला हॉस्पिटल, पुलिस स्टेशन एंड और भी कई सारी चीजें ऐड करवानी है। तो आपको क्या करना होगा, आपको ये न्यू वाली गेम को डाउनलोड करना होगा। एंड हाँ गाइस, आज की इस वाली वीडियो के अंदर मैं आपको इस गेम के सारे चीट कोड एंड सीक्रेट फीचर एंड इसी के साथ साथ इस गेम को आप लोग कैसे डाउनलोड करोगे, इसका मैं फुल प्रोसेस बताने वाला हूँ। इसी के साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस गेम के अंदर आपको क्या क्या सीक्रेट फीचर वगैरह भी मिलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैं आ चुका भाई ऊपर की साइड में। तो इधर पे आपको जिम वगैरह के अंदर मिल जाता है, जैसे कि आपको इंडियन बाइक के अंदर ऊपर के फ्लोर में मिलता है ना जिम, तो उसी तरीके से आपको इधर भी मिल जाएगा। बट गाइस, इससे ना आप लोग वर्क नहीं कर सकते, यानी कि है ना हमारा कैरेक्टर इधर पे जिम वगैरह नहीं कर सकता है। ठीक है, तो चलो कोई बात नहीं, हम लोग चलते भाई सामने की रूम की तरफ। तो इधर पे तो भाई कुछ नहीं दिख रहा है। ठीक है, तो ये वाला आपको खाली रूम के अंदर मिल जाता है। उसके बाद में भाई चलते हम लोग नीचे की साइड में एंड देखते भाई नीचे की साइड में आपको क्या देखे अंदर मिलने वाला है। तो राइट गाइस, तो इधर पे तो गाइस आपको काफी ज्यादा मस्त वाला किचन देखे अंदर मिल जाता है। एंड इधर पे क्या रखा हुआ भाई, इधर पे आप लोग देख सकते हो बोतल जो काफी ज्यादा मस्त लग रही है। एंड इधर की साइड में आपको है ना भाई ये फ्रिज वगैरह एंड ओवन वगैरह भी मिल जाएगा। ठीक है, एंड ओवरऑल जो है आपको है ना काफी ज्यादा बड़ा सा हाउस देखे अंदर मिल जाता है। तो आपको ये वाला हाउस कैसा लगा जरूर से बता देना। एंड बाहर की साइड में आपको इधर पे फॉर्च्यूनर खड़ी हुई मिल जाएगी। एंड चलो गाइस, मैं आपको इस गेम के अंदर आने वाले सारे के सारे चीट कोड बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कितनी सारी बाइक वगैरह भी मिल जाती है। एंड इसी के साथ साथ आप लोग जैसे 911 डायल कर दोगे तो इधर पे आपको पुलिस कार भी देखे अंदर मिलने वाली है। एंड और भी कई सारी इधर पे कार वगैरह मिल जाती है। ठीक है, तो इन सारों का चीट कोड तो मैं आपको डायल करके नहीं, मैं आपको बता देता हूँ कहाँ पे मिलेगा। जैसे आप लोग इधर पे ये वाले ऑप्शन के अंदर आ जाओगे तो इधर पे है ना आपको कार, बाइक, सारे के सारे हेलीकॉप्टर एंड और भी कई सारी चीट कोड मिल जाते हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हो डॉग वगैरह का मिल जाएगा एंड और भी कई सारे। जैसे आप लोग फ्लाई वाले पे जाओगे तो हेलीकॉप्टर, यूएफओ, भाई इसके अंदर यूएफओ भी है। एंड इसी के साथ साथ आपको और एक फीचर भी बता दूं, जैसे आप लोग टी शर्ट वाले पे आओगे यानी कि शर्ट पे, ठीक है, क्लॉथ पे आपको बहुत सारे कलर भी मिल जाते हैं। तो इस तरीके से तो एक काम करते हैं, बिना किसी तरीके इधर पे मैं यूएफओ को स्पॉन करवा लिया हूं। चलो एक काम करता हूं, बिना किसी तरीके मैं आपको है ना पहले हॉस्पिटल की लोकेशन दिखा देता हूं। ठीक है, तो इस गेम के अंदर आपको हॉस्पिटल, पुलिस स्टेशन और चलो स्कूल वगैरह भी देखे अंदर मिल जाता है। तो चलो कैसे एक एक करके सारी की सारी लोकेशन भी बता देता हूँ। एंड उसी के साथ साथ मैं आपको इसके सारे के सारे सीक्रेट फीचर भी बताने वाला हूं यार। तो इसके अंदर लिटरली गाइस काफी सारे सीक्रेट फीचर रहने वाले जो कि आप लोगों को भी नहीं पता होगे। तो चलो गाइस, बिना किसी तरीके आप लोग देख सकते हो कि मैं आ चुका अपने हॉस्पिटल के पास में। तो आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको ये वाला हॉस्पिटल भी मिल जाता है। पहले तो भाई मैं जल्दी से ना लैंड करवा देता हूँ। एंड आप लोग जैसे इधर पे आओगे तो आपको ऊपर की साइड में हॉस्पिटल लिखा हुआ मिल जाएगा। एंड आप लोग जैसे ही आओगे तो नीचे की साइड में तो कुछ नहीं है ज्यादा कुछ। तो एक काम करते हैं, सीधा मैं आपको ऊपर की साइड में लेके चलता हूँ। तो फाइनली मैं आ चुका ऊपर की साइड में। एंड जैसे ही आओगे तो भाई आपको काफी सारे बेड वगैरह मिल जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं कुछ इस तरीके से मिल जाता है। इधर पे आपको एक व्हील चेयर भी मिल जाएगी और तो और आपको है ना भाई कुछ इस तरीके से मिल जाता है। ठीक है, तो चलो गाइस, भी ना किसी तरीके भाई ऊपर के फ्लोर पे चलते हैं एंड और देखते हैं कि भाई ये थर्ड फ्लोर पे आपको क्या मिलने वाला है। ठीक है, तो इधर पे तो भाई आपको इमरजेंसी में जो होता है ना भाई ऑपरेशन थिएटर, तो आपको ऑपरेशन थिएटर मिल जाता है कुछ इस तरीके से ना गाइस। इसके अंदर ना सिर्फ हॉस्पिटल नहीं, इसके अंदर और भी कई सारी चीजें देखिए अंदर मिल जाती है, जैसे कि पुलिस स्टेशन, स्कूल वगैरह। तो उन सब की भी लोकेशन बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ है ना इधर पे एनिमल्स के चीट कोड बता देता हूँ। जैसे कि आप लोग 200 डायल करोगे तो आपके सामने है ना इधर पे GTA 5 वाला चॉप डॉग देखे अंदर मिल जाएगा। ठीक है, एंड इसी के साथ साथ आप लोग जैसे इधर पे 300 डायल करोगे तो आपकी गेम के अंदर है ना कुछ इस तरीके से न्यू वाला हॉर्स भी देखे अंदर मिल जाएगा। एंड एक आपको सीक्रेट चीट कोड भी बता दूं जो कि रहने वाला भाई 6363। आप लोग जैसे डायल करोगे तो इधर पे आपको न्यू वाला डायनासोर भी देखे अंदर मिल जाता है। लिटरली गाइस काफी ज्यादा औसम लग रहा है। तो एक काम करता हूं, बिना किसी तरीके भाई इसे ब्लास्ट कर देता हूं। ठीक है, तो इसके अंदर आपको कई सारे वेपन
ऑप्शंस भी मिलने वाले, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ना गाइस आप लोग जैसे बाहर की साइड में आओगे तो आप सीखो इधर पे ना कैरेक्टर स्विच वाला ऑप्शन भी मिल जाएगा। इंस्टाग्राम के ऊपर देख रहे हो वो वाला बटन क्लिक करके आप लोग जैसे इसके अंदर आओगे तो आप सीखो इधर पे 5 कैरेक्टर के अंदर मिल जाएगा। तो इसमें से एक को जोकर को सिलेक्ट करके आप लोग जैसे मिशन वाले पे क्लिक करोगे तो आपको इधर पे 5 मिशन भी मिल जाते हैं। तो इसमें से मैं ना जल्दी से रैंप वाले को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो चलो गाइस बिना किसी तरीके आप लोग देख सकते हो कि मैं आ चुका हूँ रैंप एरिया के अंदर। एंड इसी के साथ साथ आप लोग अपना कैरेक्टर चेक कर सकते हैं यार, अपना पूरा का पूरा कैरेक्टर भाई जोकर वाला आ चुका है, जो कि काफी ज्यादा मस्त लग रहा है यार। एंड हाँ गाइस ये वाला रैंप है, इसी के साथ साथ ये वाला कैरेक्टर ऐसा ही लग रहा है कि जैसे हम लोग इधर पे GTA 5 खेल रहे, क्योंकि गाइस आपसे को ये जोकर कैरेक्टर GTA 5 के अंदर मिलता है, ये रैंप भी आपसे को GTA 5 के अंदर ही मिलता है यार। तो लिटरली गाइस काफी ज्यादा नेक्स्ट लेवल वाली गेम है। तो आपसे कोई वाली गेम कैसी लगी जरूर से बता देना। तो ऑलराइट गाइस, तो बिना किसी तरीके में नीचे की ओर आ चुका हूं एंड मैं इसके NPC वगैरह भी मैं आपको दिखा देता हूं एंड इसी के साथ साथ कुछ है ना सीक्रेट चीट कोड वगैरह भी बता देता हूं, ठीक है। आप लोग जैसे इधर पे इसके NPC देखोगे तो भाई साहब यार एकदम रियलिस्टिक लग रहा है, ठीक है। आप लोग को जैसे है ना रियलिस्टिक होता है ना, कार्टून वाले नहीं जैसे आपको रियल में मिलते हैं इसी तरीके से आपको मिलते हैं, लेकिन गाइस थोड़ा सा इन लोगों का फेस देखो काफी ज्यादा लंबा लंबा हो रखा है, ठीक है। चलो गाइस बिना किसी तरीके कार जरी उसके ऊपर ब्लास्ट करके देखते हैं। तो भाई इसका ब्लास्ट वाला इफेक्ट भी है ना आपको इंडियन बाइक की तरह ही देखने अंदर मिल जाता है, ठीक है। तो एक काम करते हैं इसके अंदर तो आपको ग्रेनेड भी मिलता है, तो ग्रेनेड को टेस्ट करके देखते हैं कि ग्रेनेड से भाई ये फॉर्च्यूनर फूटेगी या फिर नहीं यार। तो मैंने 2 ग्रेनेड यहाँ पे 3 ग्रेनेड को फेंक दिया, तो ये देखो भाई साहब यार इसका तो बोनट ही बाहर निकल के आ गया, ठीक है। तो और एक फेंक देते तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये पूरी की पूरी फॉर्च्यूनर भाई साहब यार इधर पे काली हो चुकी है, ठीक है, यानी कि पूरी पूरी ब्लास्ट हो चुकी है। तो चलो गाइस एक चीट कोड बता देता हूँ जो कि रहने वाला है 600 एंड आप लोग जैसे 600 डायल करते हैं तो यहाँ पे आप लोग चेक करो यार काफी ज्यादा मस्त वाली इधर पे आ जाती है बोर्ड। एंड इसी के साथ साथ आप लोग जैसे 4422 डायल करोगे तो आपकी गेम के अंदर टैंक भी देखने अंदर मिल जाता है यार। तो लिटरली गाइस काफी ज्यादा मस्त मस्त वाले चीट कोड वगैरह देखने अंदर मिल जाते हैं एंड इसके अंदर आपको और भी कई सारे है ना न्यू वाले व्हीकल्स भी मिल जाएंगे। तो चलो गाइस वो भी बताता हूँ आगे चल के। एंड इसी के साथ साथ आप लोग देख सकते हो मैंने इधर पे कार को ब्लास्ट कर दिया है, ठीक है। तो चलो गाइस एक काम करता हूँ बिना किसी तरह के भाई टैंक से नीचे उतर जाता हूँ, ठीक है। एंड उसके बाद में आप लोग देख सकते हो जैसे इधर की साइड में आके 80 डायल करोगे तो आपका वेदर जो है चेंज हो जाएगा, आपका नहीं गेम के अंदर वेदर जो चेंज हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग देख सकते हो मैंने रेन मोड को भी लगा लिया है। तो सिंपली गाइस आपको 80 डायल करते जाना है, जैसे कि आप लोग 90 डायल करते हो तो इसके अंदर आपको 80 डायल करते जाना है। तो आपके इधर में नाइट मोड भी हो जाएगा, नाइट मोड के अंदर आपको रेन मोड करना हो तो सिंपली गाइस वापस से 80 डायल करोगे तो रेन मोड हो जाएगा। तो देख सकते हो काफी ज्यादा मस्त लग रहा है भाई इसके अंदर रेन मोड, ठीक है, वो भी नाइट के अंदर। तो चलो गाइस वापस से लिख देते 80। तो ये देख सकते हो नॉर्मल वेदर हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि और भी आपसे कई सारी चीजें देखे अंदर मिल जाती है, जैसे कि आपसे को इधर भी स्पीड रन इनफिनाइट हेल्थ। तो चलो स्पीड रन को ट्राई करके देखते हैं। जैसे आप लोग इधर पे 1494 डायल करोगे तो आपकी गेम के अंदर स्पीड रन जो ऑन हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आपका कैरेक्टर जो स्पीड से भागने लग जाएगा, ठीक है। एंड अगर आपसे कोई इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D गेम के अंदर भी सुपर रन का चाहिए ये वाला चीट कोड तो आप लोग ज्यादा से ज्यादा लिख देना सुपर रन ओपी, ताकि हमारी इंडियन बाइक के अंदर भी आ जाए, ठीक है। एंड अगर इस गेम का नेम किया तो चलो गाइस मैं इस गेम का नेम बता देता हूँ। तो इस गेम का नेम रहने वाला है इंडियन सुपर बाइक कार, ठीक है। तो आपसे को कुछ इस तरीके से का नाम देके अंदर मिल जाता है अपना इंडियन सुपर बाइक कार करके। आप लोग जैसे प्ले स्टोर पे सर्च करोगे तो आपसे कुछ शायद से देके अंदर ना मिले, क्योंकि गाइस ये न्यू गेम है तो इस वजह से आपको अभी के टाइम में तो नहीं मिलेगा। इसके लिए आपसे कोई लिंक की जरूरत पड़ने वाली है। तो वो लिंक लेने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके आपसे को कमेंट बॉक्स के अंदर लिख देना है न्यू गेम ओपी, ठीक है। जो भी लिख देगा कमेंट बॉक्स के अंदर लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके तो उसके कमेंट बॉक्स के रिप्लाई के अंदर मैं इसका लिंक दे दूंगा, ठीक है। तो सिंपली आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर है ना भाई लिख देना न्यू गेम ओपी, तो मैं आपसे को रिप्लाई के अंदर इसका लिंक दे दूंगा। या फिर गाइस आपसे को जिसके पास व्हाट्सएप चैनल है तो मैं व्हाट्सएप चैनल पे गेम का लिंक जो है प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो दोनों में से आप लोग कोई भी चीज कर सकते हो तो आपको इसका लिंक मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैं आ चुका हूँ पुलिस स्टेशन के अंदर, जो कि काफी ज्यादा मस्त देखे अंदर मिल जाता है, ठीक है। तो चलो गाइस एक काम करता हूँ मैं आपसे को और एक चीज दिखा देता हूँ जिसके अंदर है ना भाई आपसे को इधर पे फायर स्टेशन मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैं आ चुका हूँ फायर स्टेशन पे, बट गाइस इसके अंदर है ना एक चीज खराबी है, जो कि है भाई इसके अंदर ना आपको फायर स्टेशन मिल जाता है, बस गाइस वो फायर का जो होता है ना तो वो वाला मशीन देखे अंदर नहीं मिलता यार। तो उसे क्या बोलते हैं आप लोग जरूर से कमेंट बॉक्स के अंदर बता देना। फायर ट्रक बोलते हैं ना, हाँ। तो फायर ट्रक आपको देखे अंदर नहीं मिलता। तो चलो गाइस एक काम करते हैं अब भी मैं आपसे को लेके चलता भाई स्कूल के अंदर यार। तो लिटरली गाइस इस गेम के अंदर है ना भाई आपसे काफी ज्यादा बड़ा सा स्कूल भी मिलने वाला है। तो उसकी लोकेशन कहाँ पे होने वाले तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, आपको सीधे सीधे चलते जाना है। आपसे को फायर स्टेशन के सीधे सीधे जाओगे तो आप लोग इधर पे पहुंच जाओगे अपनी इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D गेम की सिटी के अंदर, यानी कि भाई इसकी सिटी है ना सेम टू सेम इंडियन बाइक जैसी
अच्छी लगती है यार। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैं आ चुका हूँ स्कूल के अंदर, एंड मैं इसके अंदर जाके भी दिखा देता हूँ कि आप सबको पूरा का पूरा किस तरीके से देखिए अंदर मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप लोग देखो भाई ये फर्स्ट फ्लोर है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सबको कुछ इस तरीके से काफी ज्यादा बड़ा सा ये क्लास देखिए अंदर मिल जाता है, जहाँ पे भाई टीचर बैठते हैं, यहाँ पे आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। तो एक काम करते भाई, मेरे को पढ़ाई तो अभी के टाइम में नहीं पसंद है, जिसकी भी एग्जाम चल रही है तो उसे नहीं पसंद होगी, ठीक है। बाकी तो चलो कोई बात नहीं, वैसे पढ़नी अच्छी बात है। चलो एक काम करते हैं, हम लोग चलते बिना किसी तरीके ऊपर की साइड में, एंड मैं आप सबको दिखा देता हूँ भाई इसके अंदर और क्या क्या चीजें मिलने वाली है, ठीक है। तो सेकंड फ्लोर पे आपको मिल जाएगी कुछ इस तरीके से भाई कंप्यूटर क्लास यार। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो काफी सारे इधर पे कंप्यूटर देखे अंदर मिल जाते हैं, लिटरली काफी बड़ी क्लास देखने के अंदर मिलती है, ठीक है। एंड और भी क्या क्या चीजें, तो चलो गाइस हम लोग सारी की सारी चीजें एक्सप्लोर कर देते हैं। आप लोग जैसे और ऊपर की ओर जाओगे तो पता नहीं कि ऊपर की ओर क्या मिलने वाला है, तो चलो गाइस देख लेते हैं। तो यहाँ पे तो गाइस आप सबको कुछ भी देखे अंदर नहीं मिलने वाला, ठीक है। यानी कि ये थर्ड फ्लोर है, बड़ी खाली, इसके अंदर और भी चीजें डालना बाकी है। तो चलो कोई बात नहीं, इसके अंदर क्या है भाई, इसके अंदर भी कुछ नहीं है। तो चलो गाइस बिना किसी देखे भाई नीचे की ओर चलते, और भाई साहब यार नीचे की ओर जाने का भाई तरीका थोड़ा सा कैजुअल है, चलो कोई बात नहीं। तो चलो गाइस अभी मैं आपसे इस गेम की लास्ट चीज दिखा देता हूँ, जो कि रहने वाली इसका ट्रेन स्टेशन यार। तो इसके अंदर आपसे कोई ट्रेन भी देखे अंदर मिल जाएगी, हालांकि अपनी इंडियन बाइक वाली ट्रेन तो नहीं है, बट गाइस उससे भी काफी ज्यादा मस्त वाली देखे अंदर मिल जाती है। वो मस्त या फिर वो कैसी है, मेरे को जरूर से कमेंट करके बता देना आपसे को ये वाली ट्रेन पसंद आई या फिर आपसे को इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D गेम की, ठीक है। हालांकि उसका मॉडल आप लोग देख सकते हैं कि आपको न्यू ट्रेन जैसी देखे अंदर मिल जाती है, बट इसका कलर वगैरह है ना थोड़ा सा चेंज है, ठीक है। तो इसे आप लोग ड्राइव भी कर पाओगे तो कुछ इस तरीके से आप लोग देख सकते हो, जैसे भाई रियलिस्टिक होते हैं ना, कुछ इस तरीके से लग रही है यार। इसके अंदर जंग वगैरह लग गया भाई इस वाली ट्रेन के अंदर। तो आपसे ये वाली ट्रेन पसंद आई या फिर आपसे कोई इंडियन बाइक के अंदर मिलती है वो वाली ट्रेन पसंद है, ठीक है। तो वो वाली चीज मेरे को जरूर से कमेंट करके बता देना। एंड हाँ गाइस इसके अंदर है ना एक पोर्टल भी मिल जाता है। तो चलो गाइस एक काम करता हूँ, मैं आपसे को बिना किसी तरीके की बाइक को मंगवा लेता हूँ, नहीं तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो इस वजह से है ना मैं जल्दी से है ना बाइक को लेके चलता हूँ उस वाले पोर्टल के पास में। तो सिंपली गाइस आप लोग जैसे ही ट्रेन स्टेशन के पास में आओगे तो आपसे को है ना इस राइट साइड की तरफ पे आपको ये वाला पोर्टल लेके अंदर मिल जाएगा। तो चलो गाइस बिना किसी तरीके भाई इसके अंदर भी जाके दिखा देता हूँ। भाई साहब यार इसके ऊपर ही चढ़ गई, चलो कोई बात नहीं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जैसे ही जाओगे तो भाई आप लोग मून पे पहुंच जाओगे यार। तो लिटरली गाइस आप लोग देख सकते हो सीधा के सीधा आप लोग मून पे पहुंच जाओगे। एंड इसके अंदर तो आपको काफी सारे वेपन्स भी मिल जाते हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हो ये जारा भाई है वो यार इसे टपका दिया, ठीक है। तो आपसी को मून मोड भी देखे अंदर मिल जाएगा इसके अंदर, एंड गोस्ट मोड भी मिलता है यार। तो वो सारे मोड तो आपसी को बाद में देख लेना। वैसे आप लोगों ने देखे होंगे इंडियन बाइक सुपर 3D के अंदर, तो ये इंडियन बाइक सुपर 3D है, बट इसका अपडेट वर्जन है, ठीक है। तो आपसी को पता होगा अपनी गेम के अंदर इंडियन बाइक सुपर 3D आई थी, बट वो चली गई थी, ठीक है। तो अभी के टाइम में ये अपडेट होके आ चुकी है। एंड हाँ गाइस ये गेम कैसी लगी जरूर से कमेंट करके बता देना। एंड अगर आज के लिए इतना ही, मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तो तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, लव यू ऑल।